हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका मेडिकल वाले बाबा जी में। अगर आप सूखी खांसी से परेशान हैं तो आप कोरेक्स डीएक्स सिरप यूज़ कर सकते हैं। ये फाइज़र कंपनी मैन्युफैक्चर करती है और मार्केटिंग भी वही करती है। एमआरपी की अगर बात करें तो एमआरपी इसकी 145 होती है। और अगर डोजेस फार्म की बात करें तो इसको 5-5 ml आप दिन में 3 बार ले सकते हैं। इसी तरीके से मेडिकल से रिलेटेड वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। थैंक यू।